देना हमेशा श्रेष्ठ है, और जो कुछ हमारे पास है उसे दूसरों में बांट देने से हम महान बन जाते हैं। परंतु जीवन इतना सरल नहीं है। अस्तित्व की अपनी एक सूक्ष्म व्यवस्था है, एक गहरी बुद्धिमत्ता है जो हर क्रिया के परिणाम को संतुलित करती है। और यदि तुम बिना समझ के, बिना जागरूकता के कुछ चीजें बांटते चले जाते हो तो तुम केवल वस्तुएं नहीं खोते, तुम अपनी ऊर्जा, अपनी समृद्धि, अपना भाग्य भी धीरे धीरे खो देते हो। गरीबी केवल